अल्ट्रा प्रो लिंक का ऑक्स केबल है, ऑडियो ऑक्स। ठीक है, इसमें क्या क्या है ना, गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर, तापर बाम्पर कंफर्टेबल स्लिम जैक, टैंगल फ्री, लेंथ 1.5 मीटर एंड 99.99% OFC ऑडियो केबल है। इसका प्राइस आता है फ्लिपकार्ट में तो 249 लिया है। ठीक है, यहाँ पे प्राइस देख लेते हैं। इधर भी 249, हाँ 249 ऑफ है जुलाई। इधर है 249। ठीक है, अभी अनबॉक्सिंग करते हैं इसका। ये देखो, अच्छी क्वालिटी का है, लिखा था इधर गोल्ड प्लेटेड कनेक्टर, टैंगल फ्री, नायलॉन का है ये, और मेड इन इंडिया भी है। देख सकते हैं इसका जो कार्ड है, देख सकते हैं इसका जो कार्ड है कैसे हाई क्वालिटी के हैं। देखते हैं, इसमें कनेक्ट करते हैं। अच्छे से कनेक्ट भी हो गया ये, और ये 3 पिन का है। ये मेरा ब्लूटूथ हेडफोन है, आप कोई भी ले सकते हैं। देखो, ये अच्छी तरह से फिट भी हो गया है, देखने में बढ़िया है। एक गाना चला के देखते हैं। Wait, आप लोग तो नहीं सुन पाओगे, मैं ही सुन पाऊंगा। ये चला के देखते हैं। बहुत अच्छा है, बेस भी अच्छा है। वो तो हेडफोन का है, फिर भी बेस बेस डिपेंड करता है हेडफोन का, बट जैक जैक भी डिपेंड करता है। ये HP पेविलियन का लैपटॉप है मेरा, गेमिंग लैपटॉप, देख सकते हैं।